King chain, rest in peace to my superior. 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 Superior. तो गाइस ये मेरे आगे का वीडियो देख के तो आप लोगों को पता ही चल गया होगा कि आज मैं क्या करने वाली हूँ। तो आज हम लोग करेंगे ऑफ रोड अचानक से, तो देखना आगे। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो अभी दोस्त का इंतज़ार कर रही थी, लाइक दे वर गोइंग टू खोला जा रहे थे। तो गाइस मम्मी का फ़ोन आ गया था तो दिखा नहीं पाई उधर का। लोग मेरे का क्या घूर के देख रहे थे। अभी भी एक बंदा ऐसे दिख रहा था। सॉरी 0.5 में नहीं है, 1x में। तो गाइस 0.5 में बना लिया मैंने। तो अभी गाड़ी इधर साथ के डालना था मेरे को, इधर डाल दिया। अभी कहाँ पे जाओ? दुकान है इधर। दुकान तो दिख ही रहा है मेरे को, लेकिन रास्ता देखो ऐसा है। यहाँ पर जूस खाने का सोच रही थी, दुकान कहाँ पे मिलेगा। अभी नीचे से ऊपर जाओ, इधर ही रख देती हूँ दुकान को। अच्छा जूस का दुकान है यहाँ पर, तो यहाँ जाके खा लूँगी। थोड़ा इधर रखने से हो जाएगा शायद। उधर भी तो गाड़ी रखा है एक, थोड़ी देर यहाँ पे रखती हूँ। जूस खाना है मेरे को, जूस लूँगी अभी। तो गाइस आज का लुक ऐसा था, बाल बाटी हूँ और मेरे आँख में देखो इतना गड्ढा हो गया। रात में सोई नहीं थी आज भी मैं, तो उसके कारण ऐसा हो गया। तो अभी सूट ले लिया हूँ जो कि अभी खाने वाली हूँ, लेकिन कैसे खाऊँ मैं घर खुद को। हमको पहली बार इधर से घीटी थी मैं, वो याद आ रहा था मेरे को अभी। स्ट्रगल का स्ट्रगल। दुख पड़ा जिंदगी। आधे रुकी उन लोगों के लिए ना। देखो अभी नहा के निकली थी, ऐसा हो गया है हाल। अभी थोड़ा सफ़ेद दिख रही हो। तो अभी उन लोग आके तो खोला जाएंगे बोल रहे थे, पता नहीं अभी तक नहीं आए। तो अभी थोड़ी देर में दिखाती हूँ। तो गाइस जाना चाहिए इधर से रैसा की आवड़े में। इतना मैं रुकी कि इधर गाड़ी भी नीचे जा रहा है, तो मैं भी नीचे जा रही हूँ। जाना तो फिर जानना ना कि घोड़े को। मैं पहली बार इधर ही गिरी थी ना, तो थोड़ा सा ही तो वाला फीलिंग हो रहा है ना मेरे को। अब कहाँ गए लड़का फिर? अभी तो उधर ही था। उधर ही पुल में। बोलो वाह क्या ताज़ा हवा आ रहा है गाइस। सो प्रीटी। अच्छा इधर से जाते हैं वहाँ पे। मेरे को तो आइडिया था नहीं क्या कर रहा है यहाँ पे। क्या? अच्छा मैं यहाँ से गई नहीं हूँ गाइस ये रास्ता पे। तो अभी यहाँ देख सकते हो खुदाई हो रहा है। ये भैया जो इसका दोस्त और मेरा दोस्त उधर का। गाइस ऑफ रोड है बोल रहा था। ग्लव्स लगाने से अच्छा था मेरे को, बिना ग्लव्स लगाए कुछ किलो वाला फील हो रहा है मेरे को।
अम्बो इधर से जाने का आज तो मज़ा आएगा। वो इधर से ऑफ रोड है क्या? इश मेरे पीछे पीछे धूल धूल हो गया। पहली बार गाइस मेरा एक्सपीरियंस यहाँ से जा रही हूँ, लेकिन यहाँ से कहाँ निकलेगा मुझे मेरे को पता नहीं है सही में। मैं 1 नंबर में जा रही हूँ, 1 नहीं जाऊँगी मैं, 2 भी शिफ्ट नहीं करूँगी। आराम से ध्यान से जाना है मेरे को। न्यू में मेरे दोस्त है ना वो आगे का, उसके साथ हमेशा नया ही होता है मेरा एक्सपीरियंस। मेरे कैसे रोड में ना गाइस नीचे चलाने में मज़ा आता है ना। मामा उधर से भी गाड़ी आ रहा है, लेकिन रास्ता कहाँ से जाता है ऊपर से। अच्छा यहीं पे रोड। वो क्रेजी, उसका हाथ चिपले को जैसा हो रहा है मेरे को। अच्छा 2 नंबर में चलेंगे। मुझे सब पे मेरा में उड़ा ही ना ले। अच्छा बाबा 1 मिनट लगा के आई थी। अच्छा गाइस इधर से रास्ता अच्छा ही है, अच्छा ही है। वाह वाह पीछे देख देना तो गड्ढा में जाना है मेरे को से। पीछे गाड़ी वाड़ी नहीं है। ओके गाइस तो यहाँ से रास्ता अच्छा है, मेरे को पता नहीं था। मैं पहली बार आई हूँ यहाँ पे। मेरे को पता चल गया। मैंने उसने आप लोगों को बोला था कि दिखाऊंगी ये रास्ता बोल के ना। उधर से मेरे घर से इधर से दिखता है, अभी मेरे घर उधर दिख गया वहीं पर। मेरा दोस्त का स्पीड कितना है बताओ अभी ना, वो इतना तूफान चलाता है कि मैं आगे चल गया। अच्छा उस वजह से उसको घुमाना पड़ेगा। अभी मैं उसको नहीं पता रास्ता, तो मैं उनके पीछे पीछे जा रही हूँ। तो फिर कुत्ता है गाइस, कुत्ता माइजे ऐसे जंगली जैसा कुत्ता है कि अभी जंगली तो आएगा कि मैं इधर का कुत्ता लोकल कुत्ता है ना, बात लेगा शायद, इसीलिए थोड़ा डर रही थी। या वो तो उधर से गए थे। कोई नहीं मैं भी चली जाऊँगी इधर से, कोई नहीं, दिक्कत नहीं है गाइस, कोई दिक्कत नहीं है, कोई नहीं। हाँ कहाँ यहाँ चला तो कहाँ चला? पीछे से जाऊँ मैं, जिसको तो रास्ता नहीं मालूम हो। ओबी खै बाटो यहाँको? हिलो झुन्नुपर्छ के? आमा हिलो जानु अगाडि बिछाउँछु। Off road guys. Oh boy, कुटा। अच्छा अब बूट लगा के आई थी गाइस। अम्बो खै बाटो कहाँ छौ आमा? Whoa guys, देखो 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 देखो, I did it, I did it, I did it, yes! हजुर कहाँ सामान? So
सक्दिनँ एकजना म त सक्छु एकजना सक्छ तँ जान्छस् म आउँछु हिँड्दै जा गइहाल चेक कल गरिहाल्छ नि अहिले खोल त्यसो भए एकजना भए चाहिँ लान्थ्यो कि दुईजना सक्दिनँ नि त म तो गाइस बहनी ने मुझे बोला था कि फ़ोन भी करा दिया लेकिन उनका फ़ोन लगा नहीं तो अभी मैं भी दोस्तों के पीछे जा रही हूँ अगर एक होता तो मैं लेके जा लेती लेकिन दो तो मैं नहीं सकूँगी ना बैलेंस नहीं होगा मेरे से अभी अपना से रास्ता भूल गया जाऊँगी मैं क्योंकि मैं पहली बार आई हूँ एक तो पता नहीं है तो कहाँ चले गए और वो लोग होते तो एक एक दिखा लेते लेकिन वो जल्दी उड़ गया ना भाई तो मैं क्या सोचती ना मैंने क्या किया बस यस्तो दामी चलाएको थियो क्या रास्ता कहाँ है कहाँ ए उधर ही है रास्ता मुझे लगा मैं घूम गई तो मैं बिना रोके भी अनसुना करके भी नहीं जाती हूँ ना गाइस लेकिन मैंने आज तो बिना रुके किया ना वो मेरे को आप लोगों को तो पता ही है ऐसे में डर लगता है टर्निंग में जब से गिरी हूँ तब से बहुत डर लगता है वो मेरा घर गाइस घर देखो मेरा वहाँ पे दिखा इसने वो येलो कलर का घर आई मीन येलो कलर का चित्र भन्ने नि हाँ घड़ी उधर से दिखता है इतना घेरना था कॉलेज भी इधर से इतना दिखता है अच्छा वहाँ से मेरा वो उधर से बंद है ना मैं यहाँ फिर उधर से जाऊँगी सीखने बोलती हूँ नहीं होता है उधर से जो अच्छा है उधर से कितना पत्थर गिरता है वो मेरा घर से इधर से कोई दिखता है पता यहाँ पे इंसान चलता है ना तो मैं जूम करके दिखाती हूँ ना लाइक फोटो खींचती हूँ कभी तो दिखता है लोग क्या कर रहे हैं बोल के चल रहे होते हैं अब वो ये रोड मैं उस दिन से आना चाहती थी मैं तो कैसा है पता नहीं कैसा है ये सारा दिखता है मेरा रूम से बात करनी चाहिए ना फोटो उसमें वो भी नहीं करता है लाइक वीडियो वगैरह भी नहीं आता है एक ही बार आया था जब मेरा एक्सीडेंट हुआ था उस दिन तभी हम साथ में गए थे अभी से आया था उसके बाद से मेरा वीडियो में ही आता नहीं है मैं डालती भी नहीं उसको देखिए वो बहुत शर्मिंदा है ना ये फूल अच्छा ये कौन सा फूल होगा लो एक तो कहाँ से जाता सीधा सीधा कि कहाँ हो भन्दैन पनि त ये लोग धीरे जा रहे तो मैं भी धीरे जा रही वो सीरियसली ब्रो इस चीज़ तो वे गाड़ी अटका था ना इसलिए मैं रुकी हूँ गाइस नहीं तो नहीं रुकती मैं सही में के गरेको फेरि much later त गफ गर्दो रहेछ त्यो फोनमा होइन यो बाटो होइन मैं चाहिँ थक गई अभी हम यहाँ पे है तो यहाँ से जाना है नीचे बोल रहे थे मेरे को अच्छा दिख रहा है रास्ता तो वो बोल रहे थे आफ्टर है लेकिन पता नहीं इधर से इधर घूम के जाएंगे या इधर से उधर जाएंगे वो नहीं पता दिखने में तो अच्छा दिख रहा है देखते हैं अभी क्या करेंगे तो मैं कभी पीछे बैठी थी तो अभी थोड़ी देर में रास्ते में मिलते हैं
पर देखो यहाँ पे लोग बाइक धोएंगे, मैं तो सारा हाथ धो दिया था बाइक धोने के बाद शॉप में आ गई। पता नहीं अच्छा है तो कमेंट करके बता देना मेरे को भी। इधर था उसको खुदा इसलिए उसको बोलो बाइक धोने के मेरे शौक नहीं है अभी। देख सकते हो मैं तो पानी में भीगी आई मीन अभी तो मैला है ना, वो भैया लोग वहाँ पे वो काट रहे थे ना इसलिए मैला है। तो अभी हम निकलने वाले हैं। देखो बारिश हो रहा है, इतना मोटा पानी पड़ रहा है यहाँ पे। भैया तभी यहाँ से आएंगे। तो गाइस देखो भैया आ रहे हैं मेरा बाइक लेके, और रोड का ट्रायल ले लिया उन्होंने भी। उधर एक ट्रेल करके आए। झन्डै उयसमा हान्यो देख्यो भित्तामा अगाडिको चाहिँ कुच्चिन्थ्यो। सडन ब्रेकले गर्दा है स्किड पनि भन्यो। सिट स्किड त्यो ढुङ्गाबाट ट्राई गर्दिनु मैले। तो गाइस अभी बहुत बारिश हो रहा था तो अभी हम रुके थे, तो अभी हम जा रहे। मैं साइड भी नहीं फड़कूंगी क्योंकि दोस्त है उसको नहीं दिखाना है ना मेरे को, नहीं दिखाना बोली आगे चला गया। अच्छा ये रास्ता ऐसा है। बाय बाय। वो गाइस देखो ना इसकी कैसा हो रहा है भाई, मेरा से थोड़ा गाइस देखा क्या शेक हो गया पीछे, लाइक ऐसा हो गया पीछे से मेरा। Why do I feel like I have been through this? नहीं ये वो दूसरा वाला था कि नामथांग से इधर जाता था, तो वो रास्ता ऐसा ही था इसलिए मैं कंफ्यूज हो गई थी। क्या हुआ फिर नहीं हो। अच्छा सही हिँडूँगी, ये कीचड़ में नहीं जाऊँगी अभी, गैरेज नहीं है ना प्रॉपर। फिर यो के भयो गाइस आज बढ़िया वाला ऑफरेटिंग हो गया। अंकल भी मेरे को देखे मुस्कुरा रहे थे। साइड से जाऊँगी, साइड से पेड़ में नहीं लगना चाहिएगा। स्कर्ट पहन के आई हूँ, मेरे को नहीं पता था ना इतना ऐसा होगा बोल के चे। अच्छी कहाँ पुगे हमें, बीच में तो रास्ता ऐसा था। वो ये तो गोली टार वाला जैसा रास्ता दिख रहा है मेरे को। मैं पहली बार आई हूँ ये रास्ता में। वाह इधर से अच्छा ही है। वो धूल में टेढ़े मिट्टी वाला सिंगोड़ा मेरा। लाइन में चल रहे हैं। LMB खड़े कुछ बात हो ही थे कसम से मेरे को भी पता नहीं। हम तो अंदर से ऑफ रोड की साइड कट के आए हैं ना गाइस, तो इसलिए मेरे को नहीं पता ही उतना। तो आप लोग भी बता तो नहीं सकती हो, लेकिन समरडुंग से इधर ही आए थे हम लोग।
नहीं है क्योंकि रास्ता तो है, धीरे से जाना पड़ेगा। बारिश इधर इतना नहीं हो रहा है बारिश। नहीं मेरे ये रास्ता आया आया जैसा लगता है, लग रहा है मेरे को। ये है यहाँ पे जा रहे आगे आगे, जा रही पीछे पीछे। मुझे लग ही रहा था गाइस मैं ये रास्ता आई हूँ बोल के। मैंने मेरा फर्स्ट ऑफ रोड यहीं से किया था। अच्छा ये माइनिंग है, आई मीन हाँ माइनिंग है, माइनिंग है ना। इधर से साउथ सिक्किम जाएगा तो यहाँ से जाएंगे हम लोग। भाई कहाँ गो? मेरे को तो अंदर जाना था ना। बाय बाय। बाइक ये दोनों यहीं से जाएंगे, बाइक चेंज करके जा रहे हैं। तो मैं यहाँ पे हूँ, तो यहाँ से हम जाएंगे सीधा। इधर का इंडिकेटर मार दिया, तो अभी चलो। These brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta ride or die. पागल ने मेरा इंडिकेटर ऑन करके रखा है दोनों। मुझे पता ही नहीं था इतना देर में से चला रही थी बोल के। तो अभी यहाँ से जाना है 9 किलोमीटर है। Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. ऐसा गेट से मेरा ही मत जाता है। नहीं इधर रखूँ, फिर आगे रखती हूँ ना, उधर आगे, वहाँ से आसान होगा मेरे को निकलने में।
यहीं पे रखती हो। हाँ मेरा फैन लोग देखा हाई हाई बोल के जा रहे हैं। मेरा बेटी भी आ चुकी है। जानो नहीं चिड़चिड़ा। सब लोग मेरे कहते इतना खुश हो रहे थे। गाइस देखा आप लोगों ने। अभी यहाँ पे क्रॉस करना है मेरे को। कहीं जाने जाना है गाड़ी में। अभी बहन के लिए ब्रेड लेके भी आना है। यहाँ पे नहीं मिलता है तो जाऊँगी उधर ही। तो बेबी अच्छा देखो कितना खुश होके आ रही है। तो गाइस दीदी बोली उसको नहीं चाहिए ब्रेड। तो अभी इतना मुश्किल से मैं इधर से डाली, फिर से एक चक्कर उधर रखने के लिए इधर से घूम के जा रही हूँ। तो अभी थोड़ा हेलमेट पहन के जाऊँगी। तो दोस्त लोग आ रहे हैं उधर पीछे ही रह गए। वो उधर नामची से जा रहे थे, आप लोगों को दिखा था रास्ते पे। तो अभी आज का ब्लॉग इतना था। फिर मिलता है मैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय।